Assalamualaikum viewers. Welcome to United Auto Motorsports by Umar Ashraf. व्यूअर्स आज हम आपके लिए लेके आए हैं जिम्को मॉन्स्टर। जिम्को मॉन्स्टर और क्रूजर्स कैटेगरी के अंदर चाइनीज के अंदर बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है ये बाइक। ये ऐसा बाइक है जो हमेशा से हमारे पास प्री बुक होता है और अभी भी हम इसका रिव्यू बनाना हमने स्टार्ट किया और साथ ही हमारे दोस्त अली सामने बैठे हैं, अभी आपको इससे मिलवाते भी हैं। इन्होंने कहा ये बाइक मेरा होगा, तो हम चूंकि बना रहे थे वीडियो, हमने कहा हम अपने रिव्यू कंप्लीट कर लें, फिर अली हम आपको इसी वीडियो में इसको बाइक को हैंड ओवर करेंगे। तो व्यूअर्स इस बाइक के बारे में बात करेंगे। सोल्ड आउट तो हो चुका है, लेकिन चलें आपको इसके बारे में, इसके स्पेक्स के बारे में 250 सीसी ड्यूल सिलेंडर वी ट्विन इसका इंजन होता है। 250 सीसी होता है, EFI है, ABS के साथ है। जिम्को कंपनी ने इसे पाकिस्तान के अंदर लॉन्च किया था, बट ये बाइक लिफान कंपनी का बनाया गया है। लिफान कंपनी ने ये बाइक बनाया है और जिम्को ने इसको पाकिस्तान में इंपोर्ट करके मार्केट किया और बहुत ज्यादा अच्छी मार्केट इस बाइक ने डेवलप की। बट अनफॉर्चुनेटली जिम्को कंपनी ने इसको मंगवाना बंद कर दिया और डॉलर प्राइसेस और ड्यूटी स्ट्रक्चर ने इसकी प्राइसेस को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। जब इनिशियली ये बाइक हम लोगों ने फर्स्ट टाइम लॉन्च किया था जिम्को ने, तो उस वक्त हम लोगों ने इस बाइक को सेल किया 4,25,000। 2019 के अंदर हम लोगों ने सोचा कि ऑलरेडी बाइक काफी ज्यादा पॉपुलर है, जबकि कंपनी ने तो मंगवाना बंद कर दिया, हम इसको खुद पर्सनली इंपोर्ट कर दिया। उस वक्त हम लोगों ने इंपोर्ट किया तो उस वक्त इसकी प्राइस 6,95,000 में थी, 6,95,000 रुपीज, जो कि 2019 में था। तो डॉलर प्राइसेस की वजह से इस वक्त इसको अगर इंपोर्ट किया जाए तो अप्रोक्सीमेटली इसकी प्राइस लगभग 8 लाख के करीब आती है, जो कि डेफिनेटली आउट ऑफ बजट हो जाएगा। क्लाइंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक ओवर प्राइस बाइक हो जाएगा। तो इस वक्त ये नया बाइक पाकिस्तान में नहीं है और यूज बाइक जब भी आता है तो फौरी तौर के ऊपर सेल हो जाता है, जिस तरीके से अली ने ये बाइक इसके बारे में बात कर रहा था मैं कि ये 250 सीसी वी ट्विन इंजन है। वी ट्विन काफी खूबसूरत बाइक होता है, इसकी परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी होती है। ये EFI बाइक है, इलेक्ट्रॉनिकली फ्यूल इंजेक्टेड इसके अंदर फ्यूल का सिस्टम होता है और एक एयर कूल्ड बाइक है। सेटिंग पोस्चर इसका बहुत ज्यादा कंफर्टेबल होता है, आप देख सकते हैं। राइडिंग स्टाइल इसका बहुत ज्यादा मजेदार है, लुक्स बहुत ज्यादा अच्छी है, कंफर्टेबल है। स्पोर्ट्स बाइक के अंदर बहुत सारे लोग कहते हैं कि स्पोर्ट बाइक इंसान को थका देता है, ऑब्वियसली इसका सेटिंग पोस्चर ऐसा होता है। बट क्रूजर जैसे हैं जिसके ऊपर आप लॉन्ग राइड्स कर सकते हैं, टूर्स के ऊपर जा सकते हैं। टूर्स के ऊपर कहीं पर ऑफ रोड जाना पड़े तो आपको ये बाइक थोड़ा सा ट्रबल देता है क्योंकि रोड क्लियरेंस इसकी थोड़ी कम होती है, बट ओवरऑल लॉन्ग टूर्स के लिए बहुत ही अच्छी मशीन है। तो व्यूअर्स आज की इस वीडियो के अंदर इस बाइक के बारे में मैं आपको बताऊंगा, इसकी कंडीशन कैसी है, इसके स्पेक्स के बारे में, इसके ड्रॉबैक्स और इसमें क्या क्या चीजें अच्छी हैं उनके बारे में बताएंगे आपको। तो चलते हैं अपने कंप्लीट 360 की जाने, रिव्यू करेंगे, साउंड टेस्ट लास्ट में करवाएंगे और प्राइस की बात तो चले प्राइस जब आपको यही बड़ी बता देते हैं। ये बाइक अभी अली ने हमारे से परचेज की है 5,50,000 रुपए में। 5.5 लाख रुपए में बाइक ऑलरेडी सेल आउट हो चुका है और अली सामने आए, बल्कि हम आपको हैंड ओवर भी करते हैं इसकी फीस सबके सामने। अली को कांग्रेचुलेशन, और ये बाइक अली ने ले ली है। अभी चाबी अब हमें वापस देना चाहता हूं अपनी वीडियो में। अली हमारे बड़े पुराने क्लाइंट हैं और माशाल्लाह चौथा बाइक उन्होंने हमारे से। तो ये ले चलते हैं आपको 360 की जा रहे हैं, कुछ इसके बारे में बात करते हैं और फिर लास्ट में
लुक्स आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत ये मोटरसाइकिल है और कलर थीम भी बड़ा खूबसूरत है। लाइट अगर ऑन करके दिखाएँ आप अपने व्यूअर्स को, तो फ्रंट लाइट इसकी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। इसके अंदर आपको एलईडीज़ भी मिलती हैं, प्रोजेक्टर हेडलैम्प भी मिलता है और लो हाई की ऑप्शन भी यहाँ पर दी जाती है। इसके अंदर हम आपको ये देखें जनाब, हाई के अंदर ये सारे इसकी एलईडीज़ ऑन हो जाती हैं और लो के अंदर ऊपर वाला ऑन होता है और प्रोजेक्टर हेडलैम्प इसके साथ इसकी लाइट की थ्रू के लिए। बहुत खूबसूरत लाइट है और यहाँ पर आपको ये भी बताता चलूँ कि ये वाली लाइट मार्केट के अंदर अवेलेबल नहीं है। अगर डैमेज हो जाए तो आपको स्पेशली ऑर्डर मंगवानी पड़ती है और इस बाइक की पूरी खूबसूरती ये लाइट ही है। उसके अलावा इसकी अगर फ्रंट शॉक्स की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा हेवी ड्यूटी यहाँ पर हमें शॉक्स दे दिए जाते हैं, जो कि नॉर्मल क्रूज़र्स के अंदर, चाइनीज़ क्रूज़र्स में हमें नहीं मिलते। यहाँ पर काफ़ी अच्छी क्वालिटी के शॉक्स हमें दिए जाते हैं। उसके अलावा अगर ब्रेक्स की बात कर लीजिए तो फ्रंट के ऊपर सिंगल डिस्क ब्रेक विद सिंगल पिस्टन कैलिबर यहाँ पर हमें दे दिया जाता है। और उसके अलावा अगर हम इसके इंजन के बारे में बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये 250 सीसी ड्यूल सिलेंडर वी इंजन के अंदर है, वी ट्विन है और एक एयर कूल इंजन है। यहाँ पर हमें वाटर कूल की जो है ना ऑप्शन नहीं दी गई और EFI है, इलेक्ट्रॉनिकली फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है इसके अंदर, जो इसकी परफॉर्मेंस, पेक और माइलेज को काफ़ी बेहतर करता है। 250 सीसी मोटरसाइकिल है बट अगर इसकी माइलेज की बात की जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 30 से 35 किलोमीटर ये बाइक पर लीटर में एवरेज देता है। उसका रीजन इसका EFI होना और इसकी बिल्ड क्वालिटी है। उसके अलावा इसकी खूबसूरत चीज इसकी एग्जॉस्ट है और इसकी एग्जॉस्ट के अंदर हम साउंड इसकी ओरिजिनल, जैसा कि हम आपको एंड पे दिखाएंगे, काफी ज्यादा लाउड नहीं होती बट इन्हीं एग्जॉस्ट को हम अल्टर करा के एक अच्छी लाउड साउंड इसके अंदर बना सकते हैं। उसके अलावा इसकी क्रोम प्लेटिंग इसकी खूबसूरती में बहुत ज्यादा इजाफा करती है। इसके साइड इंजन कवर्स क्रोम प्लेटेड होते हैं। उसके अलावा इसके एयर फिल्टर्स क्रोम प्लेटेड होते हैं, कवर्स जो हैं, और काफी ज्यादा खूबसूरत ये नजर आते हैं। सेटिंग पोस्चर जैसा कि मैंने आपको बताया काफी खूबसूरत है और उसके अंदर इसकी ये लेदर सीट्स का कलर कॉम्बिनेशन भी काफी ज्यादा अच्छा है, जो इसकी लुक्स को मजीद बेहतर बनाता है। बैक के ऊपर हमें LED बेस्ड लाइट दे दी जाती है और चूंकि इसकी शेप हार्ले से मिलती है तो बहुत सारे लोग इसके ऊपर स्टिकर्स चेंज करवा देते हैं, जिस तरीके से यहाँ पर इस पे हार्ले डेविडसन लिखा हुआ है। लिए चलते हैं जी आपको दूसरी जानिब भी, इस साइड से भी आपको बाइक की कुछ चीजों के बारे में आगाह करते हैं कि आप देख सकते हैं इस साइड के ऊपर भी काफी खूबसूरत क्रोम प्लेटिंग है और यही इसकी जो है ना खूबसूरती है मेन, इसकी क्रोम प्लेटिंग और इसका वी ट्विन इंजन। बैक के ऊपर अगर बात कर लीजिए तो यहाँ पर बैक के ऊपर भी हमें डिस्क ब्रेक दी जाती है, जो कि सिंगल डिस्क ब्रेक विद सिंगल पिस्टन कैलिबर दिया जाता है बट पिस्टन कैलिबर यहाँ पर बहुत ज्यादा हैवी होता है। उसके अलावा यहाँ पर हमें ड्यूअल शॉक्स दे दिए जाते हैं दोनों साइड के ऊपर और इन शॉक के ऊपर हमें एडजस्टमेंट की ऑप्शन भी दी जाती है कि यहाँ से आप इस बाइक की हाइट को कम और ज्यादा कर सकती हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसकी रोड क्लियरेंस काफी कम होती है तो यहाँ से आप इसकी शॉक की हाइट थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं, बहुत ज्यादा नहीं बट थोड़ी सी बढ़ाई जा सकती है। लिए चलते हैं जी अब आपको इसके मीटर की जानिब। तो मीटर इन्होंने बड़ा खूबसूरत यहाँ पर हमें डिजिटल मीटर दिया है और ये चूंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि EFI बाइक है तो यहाँ पर आपको चेक लाइट की ऑप्शन दी जा रही है। बाइक आप स्टार्ट करेंगे, चेक लाइट खत्म हो जाएगी, इसका मतलब है बाइक में किसी किस्म का कोई एरर मौजूद नहीं है। अगर किसी किस्म का कोई भी एरर होगा तो ये चेक लाइट जल जाएगी। उसके अलावा यहाँ पर हमें टेम्परेचर गेज की ऑप्शन दी जाती है, बैटरी की ऑप्शन दी जाती है, माइलेज के बारे में बताया जाता है, क्लॉक दिया जाता है और जिस छोटे मीटर के अंदर हमें RPM की ऑप्शन दी जाती है। राइट साइड के ऊपर हमें किल स्विच की ऑप्शन दी जाती है, लाइट ऑन ऑफ की ऑप्शन और पार्किंग की ऑप्शन दी जाती है, उसके साथ साथ सेल्फ स्टार्टर की भी। डिस्क ब्रेक बूस्टर काफी हैवी को यहाँ पर लगा हुआ है और काफी अच्छी ब्रेक है इसकी। और इस साइड के ऊपर अगर चले तो यहाँ पर हमें लाइट्स लो हाई की ऑप्शन दी जाती है, इंडिकेटर की ऑप्शन, हॉर्न की दी जाती है और यहाँ पर हमें डिपर की ऑप्शन भी दी जाती है। व्यूअर्स चलते हैं जी अब आपको उसका बाइक का साउंड टेस्ट करवाते हैं। जी तो व्यूअर्स ये था कंप्लीट रिव्यू ऑफ द ज़िप्पो मॉन्स्टर 250 एंड मेरे लिए फॉर्चुनेटली और आप लोगों के लिए अनफॉर्चुनेटली ये सेल आउट हो चुका है। तो इंशाल्लाह दोबारा कोई ऐसी मशीन आएगी तो दोबारा आपकी खिदमत में लेके हाजिर होंगे। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अल्लाह ने